बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नज़ले ज़ुकाम का बेहतरीन इलाज हकीम लुकमान। अगर आपके बच्चे को बार बार ज़ुकाम हो जाता है तो 1 चम्मच पानी में 1 चुटकी जायफल का पाउडर डाल लें, फिर इसमें शहद शामिल करें। बच्चे को सुबह शाम चटाएं और ज़ुकाम से निजात पाएं। नुस्खा नंबर 2, खसखस से नज़ले ज़ुकाम का इलाज। जब भी चाय बनाएं इसमें 1 चुटकी खसखस डाल दें, यानी दूध, चीनी, पानी के बाद 1 चुटकी खसखस डाल दें और दिन में 2 मरतबा इस्तेमाल करें। इससे भी नज़ला ज़ुकाम मिनटों में ठीक हो जाता है। हकीम लुकमान।